हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो फिर से आ गया हूँ एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज फिर से एक डेमो करने वाले हैं शॉक वेव थेरेपी मशीन का, एक न्यू मॉडल में। तो दोस्तों शॉक वेव मशीन की हमने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, तो उन्हीं में से एक ये मॉडल भी है जो लेटेस्ट मॉडल आया है। तो इसकी भी आपको एक वीडियो बनाते हैं और इसकी ऑपरेटिंग आपको बताते हैं कैसे यूज़ करना है और इसमें आपको कितने अटैचमेंट मिलते हैं और क्या क्या मिल जाता है। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का मॉडल मिल जाता है आपको, आप देख पा रहे हैं। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो दोस्तों इसके साथ आपको क्या क्या मिल जाता है मैं एक बार आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 6 अटैचमेंट मिल जाती है आपको अलग अलग तरह की, जो आपके हैंडल पे लगेगी। जो भी अटैचमेंट आपको यूज़ करनी है आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। ये 2 स्टैंड मिल जाते हैं आपको, एक राइट के लिए एक लेफ्ट के लिए। एक पे आपका हैंडल कैरी होगा और एक पे आपके अटैचमेंट कैरी होंगे, जो मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। एक आपको ये मैन केबल मिल जाता है, इसको हम साइड में रखते हैं, और ये आपका हैंडल जिससे आउटपुट आएगी, और इसको हम थोड़ी देर के लिए साइड कर देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हैंडल, 2 स्टैंड और ये रबड़ के कुछ अटैचमेंट और ये एक टूल। तो टूल आपका इस्तेमाल होने वाला है कहीं ना कहीं स्प्रिंग चेंज करने में, तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। और ये आपके कुछ अटैचमेंट। तो दोस्तों मॉडल आपको मशीन का आपको दिख ही रहा होगा, कुछ इस टाइप का मॉडल मिल जाता है आपको, देख पा रहे हैं आप। और यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं लिखा हुआ आ रहा है हैंडल नॉट ऑनलाइन, मतलब अभी मशीन से हैंडल अटैच नहीं है जब तक ये मशीन स्टार्ट नहीं होगी। अगर मैं करना भी चाहूँगा तो इसमें हमें पासवर्ड डालना होता है, जब भी आप चालू करके बंद करके चालू करेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैं अगर किसी पे भी क्लिक कर रहा हूँ, जब तक हम हैंडल नहीं लगाएंगे मशीन स्टार्ट नहीं होगी। तो सबसे पहले हम मशीन से हैंडल को ही लगा लेते हैं। कुछ इस तरीके से खोलेंगे और मशीन को पीछे से बंद करेंगे और फिर हैंडल को मशीन से अटैच करेंगे। तो दोस्तों हैंडल भी आराम से लगाना है, चेक करके किस तरफ उसका कट दिया हुआ है। तो कुछ तरीके से हैंडल अटैच हो चुका है। अब दोस्तों आप ये भी देख पा रहे हैं 3 इधर एक नोब दिया हुआ है, इसको हम खोलेंगे तो एक तरफ ये स्टैंड लगाना है, एक तरफ दूसरी तरफ वो लगाना है। तो हमें कुछ भी नहीं करना, इसको प्यार से ऐसे खोलेंगे खुल जाएगा। अब इसी के अंदर स्टैंड लग जाएगा आपका। तो इसके अंदर मैं आपको स्टैंड लगा के दिखा देता हूँ थोड़ा ऊपर से। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इसको हम यहाँ लगाएंगे और इस नट को टाइट कर देंगे। दोस्तों प्यार से करना है और किसी चाबी से इसको टाइट कर देना है आपको। तो दोस्तों इस पे पन्नी लगी हुई है, अगर इसकी पन्नी आप उतारेंगे तो इसकी फिनिशिंग और आपको दिखेगी। दोस्तों ये वाला स्टैंड हम इधर लगाएंगे, इसको भी हम कुछ इस तरीके से खोल लेंगे। खोल लिया हमने, अब इसको हम यहाँ पे अटैच करेंगे। दोस्तों थोड़ा प्यार से करना है, जल्दीबाजी नहीं करनी। तो ये हमने अटैच कर दिया। अब जैसे हमें हैंडल को इस पे रखना है तो हैंडल को हम यहाँ रखेंगे कुछ इस तरीके से, और इस पे अटैचमेंट रखना है। तो दोस्तों अटैचमेंट रखना है कुछ इस तरीके से, जो भी आपके मैन है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का मॉडल बन जाता है, देख पा रहे हैं आप। यहाँ से हम मशीन को स्टार्ट करेंगे
मॉडल आप देख पा रहे हैं, बड़ा प्यारा सा लग रहा है। अब आप देख पा रहे हैं ऊपर लिख के आ रहा है वेलकम टू यूज। तो अब अगर मैं किसी भी प्रोग्राम पे क्लिक करूंगा, पहले स्टार्ट पे करता हूं, और ये अब देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें सेट करना होगा इसकी पावर को, फ्रीक्वेंसी को, काउंटिंग को, कि कितनी काउंटिंग करनी है एक बार में। तो यहाँ 1500 दिखा रहा है, तो इसको हम कम कर देंगे, इसको हम 500 कर देंगे, और इसको हम 30 पे रखेंगे, और फ्रीक्वेंसी को हम 4 पे रखेंगे। तो दोस्तों देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है। सेट करने के बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको स्टार्ट का बटन दबाना है। यहाँ से मशीन स्टार्ट हो गई। आप फैन भी देख पा रहे हैं, इस पर फैन भी दिया हुआ है, और यहाँ भी फैन दिया हुआ है कि मशीन जब चालू हो, जब ये अप्लाई हो तो ये ज़्यादा हीट ना करे। तो दोस्तों इस पे ही आपको स्टार्ट स्टॉप का बटन भी दिया हुआ है। जब आपको यूज़ करना हो तो आप यहीं से दबाएं और यहीं से रोकें। जैसे मुझे यूज़ करना है तो मैं यहीं से दबाऊंगा, देख पा रहे हैं आप, स्टॉप करना है, यहीं से स्टॉप कर दूंगा मैं। अब मैं इसकी फ्रीक्वेंसी को थोड़ा बढ़ा देता हूँ, आप देखते हैं। अब आप देख पा रहे हैं आवाज़ से, मैं स्टॉप कर देता हूँ। तो दोस्तों इसकी फ्रीक्वेंसी या पावर को आपको बढ़ाना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसकी काउंटिंग को सेट आप यहाँ से कर सकते हैं। ये जो काउंटिंग आप सेट करेंगे वो यहाँ शो होगा। इसको रीसेट करना है तो पूरा ये काउंटिंग होगी, अपने आप रीसेट हो जाएगा। तो अगर जैसे मैंने काउंटिंग 500 सेट की है, अगर मैं इसको स्टार्ट कर दूँ एक बार, तो जब तक ये 500 काउंटिंग पूरी नहीं कर लेगा तब तक ये स्टॉप नहीं होगा। या तो उससे पहले स्टॉप करना है तो मुझे करना पड़ेगा, तो जब मैं स्टॉप करूँगा तभी स्टॉप होगा। तो कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है। जैसे हमें बैक जाना, हम बैक आ जाएंगे, हम बैक वाला ले लेंगे ऑप्शन, और यहाँ से हम फिर से सिलेक्ट करेंगे और काउंटिंग को हम 500 ही रखेंगे और स्टार्ट का बटन दबाएंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों इस समय फोर्स ज़्यादा लग रही है। अगर मैं हथेली पे लगाऊंगा तो हथेली पे मेरे से बर्दाश्त नहीं होगा, इसलिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे आपको अटैचमेंट भी चेंज करनी है तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको यहाँ से खोलना है, इसको हटाना है, और कोई भी एक अलग अटैचमेंट लेनी है और इसको यहाँ टाइट कर देनी है। दोस्तों कभी भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं, कुछ दिन यूज़ करते हो गए 2-4 महीने, तो आप हमेशा इस पेचों का ध्यान रखें कि कोई ढीला तो नहीं हो रहा है, क्योंकि कई लोग होते हैं उनको पता ही नहीं चलता है नट कब गिर जाता है बाहर। तो कभी भी अगर कोई ढीला हो रहा हो तो इसमें आपको चाबी दी हुई है, इससे आप इसको टाइट कर दें। तो इस वाले अटैचमेंट को हमें यूज़ करना है तो हम ऐसे करेंगे और ऐसे स्टॉप करेंगे। इसको यहाँ पे हम ऐसे रख देंगे। तो दोस्तों ये था एक शॉकवेव न्यू मॉडल में डेमो। तो डेमो कंप्लीट होता है। थैंक यू।